पास टीवीएस कंपनी का अपाची आरटीआर 160 BS3 मॉडल का बाइक, जो ओल्ड मॉडल अपाची था वही बाइक है। और अभी बाइक का यहाँ पे इंजन से काफी ज्यादा व्हाइट स्मोक कर रहा है, साथ साथ इंजन का क्रैंक का साउंड बिल्कुल बेकार हो गया है। सबसे पहले बाइक में फुल इंजन का काम होगा। आज से 3 ईयर पहले कस्टमर का कहना है कि इस बाइक का ब्लॉक असेंबल रिप्लेस किए थे, अभी दोबारा फिर से बाइक व्हाइट स्मोक देने लगा, साथ साथ इंजन से काफी ज्यादा साउंड आ रहा है क्रैंक से। अभी बाइक का फुल इंजन का ही काम होगा। सबसे पहले हम फटाफट से हेड ब्लॉक ओपन करेंगे, एग्जॉस्ट सिलेंसर ओपन करते हैं, फुल टैंक से ओपन करते हैं। इससे पहले आपको थोड़ा हम इंजन का थोड़ा साउंड सुना रहे, देखिए। साथ साथ देखिए बाइक में कंप्रेसर का भी प्रॉब्लम है, इंजन से देखिए काफी ज्यादा नॉइज आ रहा है। आप देख लिए इंजन से भी काफी साउंड आ रहा है, क्रैंक से काफी ज्यादा साउंड है, कनेक्टिंग से साउंड आ रहा है। जैसे इंजन के अंदर इंजन का बिल्कुल बुरी तरह से बैन बजा पड़ा है, इंजन से काफी झरझर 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 का साउंड आ रहा है, जैसे चल रहा है कि इंजन के अंदर कोई गटर चल रहा है। तो चलिए फटाफट से हम हेड ब्लॉक ओपन करते हैं, उसके बाद आप लोगों को दिखलाएंगे इंजन के अंदर कौन कौन पार्ट खराब है, लेथ का कौन सा पार्ट का काम होगा, कौन पार्ट रिप्लेस करना पड़ेगा, डीपली इस वीडियो के अंदर कवर करेंगे। तो आप तो गाइस देखिए बाइक से चेचिस से हमने इंजन को बाहर निकाल लिया। अब चलिए इंजन को पार्ट बाय पार्ट कर लेते हैं हम यहाँ पे ओपन। हेड का हम सभी बोल्ट ओपन कर लिए। अब चलिए बारीकी से यहाँ पर हम हेड को कर लेते हैं ओपन। ये रहा हमारा हेड जो खुल करके आ गया बाहर। के अंदर दोनों बल्ब नया डलेगा। बल्ब देखिए बल्ब कट के चला गया बिल्कुल अंदर, क्योंकि बाइक में कंप्रेसर का भी काफी ज्यादा इशू था, बल्ब इसका चटक गया, घिस करके चला गया अंदर। चलिए हेड को बाद में हम पार्ट बाय पार्ट ओपन करेंगे। अब ओपन करते हैं हम। ये टाइमिंग चेन गाइड रबर है, ये देखिए परफेक्ट सही है, गाइड रबर अभी खराब नहीं है, सब पार्ट को चेकअप करना है। ये हो गया 2 ठो ब्लॉक बूस। चलिए हम ब्लॉक को यहाँ से करते हैं ओपन। ये रहा हमारा लाइनर असेंबल ब्लॉक किट। ये बाइक का रिंग पिस्टन असेंबल, देखिए रिंग पिस्टन सब इसका घिस गया है। देखिए यही वो रिंग पिस्टन खराब होने की वजह से बाइक जो है व्हाइट स्मोक देने लगता है। ये है देखिए टोटल इसके अंदर 5 रिंग रहता है, ये तो सब वीडियो में हम आपको बतलाते हैं। यह है टॉप 1 कंप्रेसर रिंग और यह है टॉप 2 कंप्रेसर रिंग। कर ले बाइक का फुल इंजन का काम हो गया, हाफ इंजन का। तो अभी देखिए यहाँ पे कनेक्टिंग रॉड को किस चीज तरह चेकअप करें। देखिए साइड प्ले भी काफी ज्यादा है, साथ साथ ऊपर नीचे करने पे यहाँ पे देखिए काफी ज्यादा इसके अंदर सेंटर प्ले लग रहा है। ये कनेक्टिंग रॉड के अंदर में जो बैरिंग लगा है, बैरिंग सब इसका खराब हो गया, जिसकी वजह से क्रैंक से काफी ज्यादा गड़गड़ गड़गड़ का साउंड जो आ रहा था वो क्रैंक से ही आ रहा था। अभी बाइक का चलिए फटाफट से हम फुल इंजन ओपन करते हैं, क्योंकि बाइक में हाफ इंजन का काम नहीं, फुल इंजन का काम। बिल्कुल बारीकी सा एक बाल बराबर यहाँ पे प्ले है, एक पेपर बराबर यहाँ पे क्रैंक इसका प्ले लग रहा है, लेकिन एक पेपर बराबर प्ले से इंजन का साउंड बेकार हो गया। अब हाफ इंजन इस पे भी हम ब्लॉक डाल देंगे तो चलेगा कुछ दिन, ऐसा नहीं कि नहीं चलेगा, लेकिन इंजन का साउंड जो नया वाला चाहिए वो साउंड नहीं मिलेगा। इसके लिए बाइक का फुल इंजन का ही काम करना पड़ेगा। कभी भी आप लोग बाइक का इंजन ओपन करते हैं तो क्रैंक को आप बारीकी से एक बार जरूर आप अच्छा से चेकअप करिए। आप देखिए क्रैंक साइड प्ले भी है, उसके साथ साथ सेंटर प्ले है। क्रैंक ओपन करने के बाद आप लोगों को दिखलाएंगे क्रैंक से किस तरह से गट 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 का साउंड आ रहा है। तो चलिए पहले फटाफट से हम इंजन को 2 पार्ट में कन्वर्ट करते हैं। तो गाइस देखिए बाइक का फुल इंजन यहाँ पे हम ओपन कर लिए। सबसे पहले बात करें तो बाइक में फुल इंजन, ये हो गया बाइक का गियर बॉक्स, जिसमें 1 नंबर 2 नंबर 3 नंबर गियर पिन रहता है मेन शाफ्ट में सेटिंग, और 4 नंबर और 5 नंबर ये जो क्लच शाफ्ट है, जो क्लच का इनपुट शाफ्ट है उसमें रहता है सेटिंग। बट गियर में ना कोई साउंड था, ना ही कोई पिनियन यहाँ से खराब लग रहा है। उसके साथ साथ चैम्बर का एक एक गुना हमने चेकअप किया, ये सब परफेक्ट से है। गियर बॉक्स में कोई भी साउंड नहीं है, ना गियर का एक एक पिनियन हमने इंस्पेक्शन किया तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। उसके बाद हम बात करें तो यह है बाइक का क्रैंक असेंबल, जो क्रैंक से काफी ज्यादा साउंड आ रहा था। इस तरह से पकड़ के ऊपर से थोड़ा थोड़ा यहाँ पे दबाव डाला तो क्रैंक से कट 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 का काफी ज्यादा नॉइज आ रहा है। क्रैंक के अंदर ये 2 मेन बैरिंग हो गया, और देखिए कनेक्टिंग रॉड के अंदर बैरिंग आ जाता है। कनेक्टिंग रॉड का बैरिंग भी खराब है, उसके साथ साथ कनेक्टिंग रॉड नया डलेगा, कनेक्टिंग रॉड का पिन नया डलेगा, इसके अंदर में केज बैरिंग लगा, केज बैरिंग डलेगा, साथ साथ दोनों मेन बैरिंग रिप्लेस होगा। ये सब काम हो गया लेथ का। तो चलिए फटाफट से चलते हैं हम लेथ पे, क्रैंक का काम होगा। उसके साथ साथ ये हो गया बाइक का हाउसिंग कट हो रहा था, हाउसिंग कट हो रहा, हम देख रहे थोड़ा थोड़ा यहाँ पे कटिंग हुआ है, और ये इसमें अभी साइड प्ले बिल्कुल भी नहीं है।
हाउजिंग का काम होगा साथ साथ, लेकिन लेथ पे चलते खराद वाले भाई के पास हाउजिंग चेकअप करवाएंगे परफेक्ट अच्छा से। मेरे हिसाब से हाउजिंग कटोरा खराब नहीं है, लेकिन यहाँ पे कटा है, ग्राइंडिंग से काम बन गया तो सही है, नहीं तो हाउजिंग कटोरा रिप्लेस होगा तो हाउजिंग कटोरा हम रिप्लेस करवाएंगे। साथ साथ ब्लॉक बोर्ड तो करना नहीं है, ब्लॉक असेंबल नया डलेगा तो ब्लॉक का कोई बात ही नहीं है। अब उसके बाद बात कर ले, यह है हेड, तो हेड का बल्ब देख रहे चटक करके अंदर चला गया, घिस करके अंदर चला गया, तो हेड को लेकर चलते हैं लेथ पे। हेड में दोनों बल्ब नया डलेगा, साथ साथ उसको ग्राइंडिंग हुआ। ये है बाइक का क्लच हॉब क्लच सेंटर, तो दोनों इसका कट चुका है, हॉब सेंटर भी इस बाइक में नया डलेगा, हॉब सेंटर इसका बिल्कुल खराब है। गियर साफ्ट सब को हमने अच्छा से इंस्पेक्शन किया तो गियर साफ्ट सब परफेक्ट सही है, गियर साफ्ट अभी बिल्कुल खराब नहीं है, एक एक पार्ट हमने चेकअप किए। साथ साथ बाइक में क्लच प्लेट नया डलेगा, ये सब बाइक का बिल्कुल डेड कर गया है। देखिए बाइक का यहाँ पे जो मेन चैम्बर है, इसमें एक जो इंजन ऑयल वाला जो बोल्ट है, जहाँ पे ऑयल फिल्टर लगता है, ये बोल्ट का गुना फैल है, तो इसमें से हम गियर पिनियन सब एक एक करके बाहर निकालते हैं और चैम्बर लेकर जाना पड़ेगा लेथ पे, क्योंकि लेथ वाले भाई के पास के एक बोल्ट में इसमें गुना बनवाना पड़ेगा। एक इसका जो गुना जो है ना अंदर वाले, इसका गुना जो है फैल कर गया है, एक गुना फैल था तो इसमें गुना का काम हुआ, लेकिन एक गुना इसका फैल लग रहा है, इसमें एक गुना का काम होगा साथ साथ। और दूसरा इस चैम्बर में कोई भी काम नहीं चैम्बर करे क्या नहीं कोई प्रॉब्लम है। यहाँ से हम ऑयल पंप का स्पॉकेट ओपन कर दिए, क्योंकि फाइबर का होता है, जर्क में टूट जाएगा, फिर यहाँ पे गुना वुना कटिंग करेगा फिर टूट सकते हैं, इसलिए हमने सभी पार्ट ओपन कर दे, सिर्फ बिल्कुल और बिल्कुल चैम्बर रह गया। तो चलिए फटाफट चैम्बर लेकर जाएंगे लेथ पे, हेड लेकर जाएंगे, हेड में से दोनों बल्ब का हम लॉक और बाहर निकाल लेते हैं स्प्रिंग से, हाउजिंग लेकर जाएंगे करेंगे जाएगा, इतना काम होगा लेथ वाले भाई के पास। अगर आपको उसके बाद हम बात कर लिए है किक साफ्ट का पिनियन असेंबल, किक स्प्रिंग यहाँ पे असेंबल है, किक स्प्रिंग ना टूटा है, ना ही किक में कोई प्रॉब्लम था, किक स्प्रिंग को हम ओपन नहीं किए हैं। ये इसका वार्सल ये इसका पिनियन सबको ऐसे ही रहने देते हैं। वॉशिंग टाइम में सभी पार्ट को हम पार्ट बाय पार्ट ओपन करेंगे। इंजन का बैरिंग वायरिंग हमने चेकअप कर लिया, ये बैरिंग सब अभी परफेक्ट, ये सब बैरिंग खराब नहीं है। इन सभी पार्ट को प्रॉपर डीजल से हम अच्छा से वॉश करेंगे, उसके बाद ही हम इंजन को फिट करेंगे। तो फिर से हम आप लोगों के साथ मिलते हैं वीडियो के पार्ट 2 में, जिसमें हम बाइक का इंजन को असेंबल करेंगे। तब तक चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। तो मिलते हैं फिर से हम आप लोगों के साथ नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग, टेक केयर।